आज हम एयर व्हीकल सीखेंगे जो आसमान में उड़ते हैं। चलो शुरू करें। ये है एरोप्लेन। इंग्लिश में इसे एरोप्लेन बोलते हैं। एरोप्लेन की आवाज सुनो। एरोप्लेन आसमान में उड़ता है। कौन सी गाड़ी आसमान में उड़ती है? एरोप्लेन। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है हेलीकॉप्टर। इंग्लिश में इसे हेलीकॉप्टर बोलते हैं। हेलीकॉप्टर की आवाज सुनो। हेलीकॉप्टर ऊपर नीचे उड़ सकता है। कौन सी गाड़ी हवा में घूमकर उड़ती है? हेलीकॉप्टर। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है जेट प्लेन। इंग्लिश में इसे जेट प्लेन बोलते हैं। जेट प्लेन की आवाज सुनो। जेट प्लेन बहुत तेज उड़ता है। कौन सी गाड़ी बहुत फास्ट आसमान में उड़ती है? जेट प्लेन। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है कार्गो प्लेन। इंग्लिश में इसे कार्गो प्लेन बोलते हैं। कार्गो प्लेन की आवाज सुनो। कार्गो प्लेन सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। कौन सा प्लेन सामान ले जाता है? कार्गो प्लेन। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है प्राइवेट जेट। इंग्लिश में इसे प्राइवेट जेट बोलते हैं। प्राइवेट जेट की आवाज सुनो। प्राइवेट जेट छोटा और फास्ट होता है। कौन सा जेट लोगों को प्राइवेट ट्रैवल करवाता है? प्राइवेट जेट। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है फाइटर जेट। इंग्लिश में इसे फाइटर जेट बोलते हैं। फाइटर जेट की आवाज सुनो। फाइटर जेट देश की रक्षा करता है। कौन सा जेट आर्मी यूज करती है? फाइटर जेट। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है ड्रोन। इंग्लिश में इसे ड्रोन बोलते हैं। ड्रोन की आवाज सुनो। ड्रोन कैमरा से वीडियो बनाता है। कौन सी मशीन हवा में उड़कर वीडियो बनाती है? ड्रोन। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है हॉट एयर बलून। इंग्लिश में इसे हॉट एयर बलून बोलते हैं। हॉट एयर बलून की आवाज सुनो। हॉट एयर बलून धीरे धीरे आसमान में उड़ता है। कौन सा बलून हवा में उड़ता है? हॉट एयर बलून। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है ग्लाइडर। इंग्लिश में इसे ग्लाइडर बोलते हैं। ग्लाइडर की आवाज सुनो। ग्लाइडर बिना इंजन के आसमान में उड़ता है। कौन सा एयरक्राफ्ट बिना इंजन के उड़ता है? ग्लाइडर। चलो फिर से आवाज सुनो। ये है स्पेस शटल। इंग्लिश में इसे स्पेस शटल बोलते हैं। स्पेस शटल की आवाज सुनो। स्पेस शटल स्पेस में जाता है। कौन सी मशीन स्पेस में जाती है? स्पेस शटल। चलो फिर से आवाज सुनो। आपको एयर व्हीकल्स पसंद आए? वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर मिलेंगे।